केसर हल्दी हर्बल का दूध बनाने के लिए 1 कप पानी हमने बॉयल रख दिया है। और साथ में जो इसमें डालेंगे सामान हर्बल, दालचीनी, काली मिर्च, लौंग, जायफल का छोटा सा टुकड़ा, 1 छोटी इलायची, तुलसी के पत्ते, तेज पत्ता और साबुत धनिया। तो पानी में सबसे पहले हम दालचीनी, इलायची, लौंग, काली मिर्च और जो छोटा सा टुकड़ा हमने जायफल का लिया है, इसे मोटा मोटा हमने कूट लिया है और इसे बॉयल होते हुए पानी में डाल देंगे। एक तेज पत्ता, तुलसी के पत्ते और डालेंगे हम इसमें साबुत धनिया। ये भी इम्यूनिटी को बूस्ट करता है। ये सारे मसाले जो हैं बहुत अच्छे से हमारी सर्दी, खांसी, जुकाम को ठीक करते हैं। और 1-1.5 इंच हमने लिया है अदरक का टुकड़ा, इसे मोटा मोटा कूट लिया है और अब पानी में डाल दिया है। इसे खूब अच्छे से हम बॉयल होने देंगे 1/4 पानी बचने तक। ये जो हल्दी केसर वाला दूध बनकर तैयार होगा हमारे इम्यून सिस्टम को तो मजबूत करेगा ही, साथ में खांसी, जुकाम इनमें भी काफ़ी फायदा करेगा। एक कप दूध डाला है मैंने और इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी हल्दी पाउडर। अगर आपके पास कच्ची हल्दी है तो आप कच्ची हल्दी का इस्तेमाल करें, वो ज़्यादा बढ़िया रहती है। इससे भी हल्दी एंटीसेप्टिक भी है, एंटी इन्फ्लेमेटरी भी है, तो हल्दी हमारे शरीर स्वास्थ्य के लिए बहुत ही फ़ायदा करती है। ये जो दूध है वो सर्दियों में बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है। रात को सोने से पहले 1 कप दूध इस तरह से आप बनाकर पीते हैं तो आप सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार से बचकर रहते हैं। इम्यून सिस्टम जो है आपका बहुत मजबूत रहता है इससे। इसे छान लीजिए और इसे गर्मा गर्म पीना है। कुछ पत्तियां मैं इसमें केसर की डाल रही हूँ। आप चाहें तो इसे बॉयल होते दूध में भी डाल सकते हैं केसर की पत्तियां। तो बिल्कुल बनकर तैयार है केसर हल्दी हर्बल वाला दूध। मैंने इसमें 1 पतासा डाला है, या फिर आप थोड़ा सा गुड़ डाल सकते हैं। शहद का भी आप इसमें डाल सकते हैं अपने स्वाद के अनुसार। लीजिए, गर्मा गर्म हल्दी हर्बल केसर वाला दूध तैयार है।